अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं आलू मटर की तहरी की रेसिपी, जो कि हम इसे प्रेशर कुकर में बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही झटपट से ये बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही चटपटी सी माशाल्लाह से। आप भी जब इस तरह से बनाएंगे तो आपकी भी जो तहरी है बहुत ही चटपटी और खिली खिली बनकर तैयार हो गई। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से धनिया की चटनी के साथ जब आप इसे खाएंगे तो आपको बहुत ही मज़े की ये लगेगी। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने देखिए कुकर ले लिया है, कुकर में तेल शामिल कर लिया है। अब इसके बाद एक बड़े साइज़ की प्याज को देखिए इसमें गोल्डन होने तक का फ्राई कर लेना है। देखिए इस तरह से। आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं। देखिए प्याज हल्की गोल्डन हो चुकी है, तो अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, लौंग लिया है, फूल लिया है, बादियान का, दालचीनी की लकड़ी है, हरी इलायची थी और काली मिर्च थी। देखिए इन मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि तेल में एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसके बाद हमने एक टमाटर इसमें शामिल कर दिया है। अब इसके बाद देखिए हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करना है। 2 टेबल स्पून के करीब हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके अच्छे से भून लेना है ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। तो अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, नमक इसमें शामिल करना है। नमक का देखिए टेस्ट के हिसाब से शामिल करिएगा। अब इसके बाद फ्रेंड्स देखिए इसमें हमने हल्दी शामिल करना है। हल्दी इसमें थोड़ी ज़्यादा जाती है, जब भी बहुत ही अच्छी लगती है देखने में। तो इसके बाद देखिए हमने इसमें 1 कप के जितना पानी डाल के इन मसालों को अच्छे से भून लेना है ताकि जो मसालों का कच्चापन है वो निकल जाए और मसाले भी अच्छे से पक जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर चैनल पे पहली बार आए हों तो बेल के बटन को दबा दें ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सका करे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसके बाद हमने इसमें सब्ज़ मिर्ची डालनी है। हमने पिसी हुई मिर्ची का इस्तेमाल नहीं करना है तहरी में। अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन जब हरी मिर्ची डालेंगे जितनी आप खाते हो टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा तो बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है। गरम मसाले का पाउडर इसमें शामिल कर दिया है। अब इसके बाद देखिए इसमें हमने 2 बड़े साइज़ के आलू थे, इनको हमने देखिए इस तरह से काट लिया है बड़े साइज़ में। आलू को भी हमने देखिए इसमें शामिल कर देना है। मसाला भून चुका था तो हमने इस टाइम पे आलू को डाल के इससे 2 से 3 मिनट अच्छे से भून लेना है। अब इसके बाद हमने इसमें मटर शामिल कर देना है। मटर आप जितनी डालना चाहें उस हिसाब से डाल सकते हैं। देखिए ठंडी के मौसम में फ्रेश मटर आते हैं तो आप इस तरह से तहरी बनाएं, बहुत ही मज़े की लगती है। ये देखिए फ्रेंड्स, मटर और आलू अच्छे से देखिए हमने फ्राई कर लिया है। अभी 2 से 3 मिनट हमने देखिए इन्हें और फ्राई कर लेना है। जब हम इस तरह से फ्राई कर लेंगे तो जो आलू हैं वो बहुत ही सोंधे सोंधे बनकर तैयार होते हैं। तो फ्रेंड्स, जो सा भी चावल आप खाते हो वो चावल आप ले लीजिएगा। ये देखिए, आप देखिए 2 गिलास हमने इसमें पानी डाल दिया है। देखिए इस तरह से। अब इस टाइम पे हमने नमक चख लेना है। अगर नमक कम हो तो आप थोड़ा और डाल दीजिएगा। ये देखिए नमक ठीक था, तो अब हमने इसमें ढक्कन लगा देना है। अब इसमें देखिए 2 सीटी हमने तेज़ आंच पे ले लेना है। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही खिली खिली मटर आलू दोनों अच्छे से गल चुके हैं। चावल भी बहुत ही खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो मटर ऊपर आए हैं वो अच्छे से पूरे में मिल जाए। मटर अच्छे से गल चुकी, बहुत ही जल रही थी। देखिए कुकर में बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाती है। और चावल भी देखिए माशाल्लाह से कितने खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए मिक्स हो चुकी है, तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से फ्रेश आप देख सकते हैं कितने अच्छे से खिले खिले चावल बनकर तैयार हुए हैं। जाड़े में गर्मा गर्म इस तरह से आप रायते के साथ या धनिया की चटनी के साथ ये तहरी खाएंगे तो आपको बहुत ही मज़े की ये लगेगी। ये देखिए हमने प्लेट में निकाल लिया है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अगर फ्रेंड्स हमारी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती हो तो कमेंट में ज़रूर बताया करें ताकि हम आप लोगों के लिए इसी तरह की रेसिपी लाते रहा करें।
फ्रेंड्स हमने इसे धनिया की चटनी के साथ खाया था। धनिया की चटनी के साथ भी बहुत ही मज़े की लगती है। ये देखिए इस तरह से। दुआ में याद रखिएगा, फिर मिलेंगे इसी तरह की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। देखिए आलू भी अच्छे से गल चुके हैं।